पे मचाते रहो, अपनी पब्लिक देती त्रास तो संभाल के रो, खाते रहो, मामला गंभीर तो फिर नाचते रहो, साथ ले लो क्योंकि रैप यहाँ फास्ट है स्लो, अपनी बोली 100 नहीं अपनी बोली 1.25 करोड़, shout out to Marshall Mathers and Tupac, भोगने वाले भोगते रहेंगे let them back, सपने देखना शुरू करो जब खुलती है।